एक किसान अपने तोते से बहुत प्यार करता था। वे साथ खाते, बातें करते और खेलते थे। एक दिन एक बदमाश आया और तोते को पकड़कर ट्रक में डालकर ले गया। किसान घबरा गया और रोते हुए पुलिस को कॉल किया। पुलिस ने तुरंत ट्रक का पीछा किया, उसे रोका और बदमाश को गिरफ्तार कर लिया। तोता जंजीरों में बंधा हुआ था। पुलिस ने उसे आजाद किया। आजादी मिलते ही तोता उड़कर सीधे किसान के पास आ गया। किसान खुशी से रो पड़ा। तोता उसके कंधे पर बैठ गया और चोंच से उसके आंसू पोंछने लगा।